वेरी गुड टीम, नाउ वी गुड टू गो। छोड़ दो, अभी आगे करेंगे, करोगे तो कर लो धीरे धीरे ना। ओके ओके, नाउ राइट टीम बैक पैडल प्लीज। राइट टीम बैक पैडल करेंगे, उल्टा चलाएंगे, उल्टा। परफेक्ट परफेक्ट, ओके रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, वेट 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 वेट। ओके, ऑल फॉरवर्ड प्लीज। Okay, relax everybody. Relax guys. Perfect, perfect, perfect. Okay, okay, easy, easy. Very good, nice. Very well. कैसा लगा, मजा आया? रेस्क्यू करके, good. Okay, high five team paddle. Say loudly, Ganga Maiya ki. Very good. So this is the next rapid called catch flow. Okay. So these are all manageable section now. Okay, let's go, move forward please. Okay, take a rest. अच्छा, अभी आपको थ्रो बैक फेंकना नहीं आता है? अरे भाई, तुम्हारा पैडल फंसा था, उनका फंसा जब नहीं, मेरा नहीं फंसा। तीन तरीके से थ्रो बैक फेंकते हैं। आपने जो थ्रो बैक फेंका वो गलत तरीका है। इन्होंने फेंका था, मेरे मुंह पे लगाया। पैडल फंसा दिया तो कहाँ लगेगा, मुंह पे? देख के, यही चीज तो है, यही चीज तो देख के करना पड़ता है। उस दिन 2 बार फेंका, अभी तो गाइड बनता है। 2 बार इनका बोलो। चलिए फॉरवर्ड प्लीज। बहुत बढ़िया। एक बार नीचे से फेंकते हैं, पाँव चूके जा रहे थे टाइगर भाई। चलो चलो, फॉरवर्ड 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 फॉरवर्ड। इसलिए डर लगता है, पता नहीं अब क्या बोले। बोट वहाँ जा रही, भूल गया। कम ऑन कम ऑन कम ऑन कम ऑन, कीप पैडल। ओके ओके, नहीं नहीं नहीं, डोंट पुश डोंट पुश। आप ठीक हो? बहुत बढ़िया। ओके ओके, रिलैक्स। ओके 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 हमारे भाई ये रखो, पकड़। ओके, आ जाइए, आप आ जाइए इधर से। आप लोग यहाँ से आ जाइए, बैक साइड से। एक था ये। कितने मिस हुए? एक आगे है, अगली पूछ। पैडल आदमी।